हेलो फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि आपके आसपास के लोग जब आप छींकते हैं तो आपको गॉड ब्लेस यू बोलते हैं। मगर इस गॉड ब्लेस यू के पीछे का साइंस क्या है? आपको क्यों गॉड ब्लेस यू बोला जाता है? जब आप छींकते हैं तो आपके अंदर का प्रेशर कम हो जाता है और बॉडी में से कई प्रतिशत एयर बाहर आ जाती है और उसी के चलते हमारा हार्ट कुछ फ्रैक्शन ऑफ सेकंड के लिए बंद हो जाता है और इसके कारण आपको कोई प्रॉब्लम ना हो और आपकी लाइफ लंबी हो, इसीलिए सब आपको गॉड ब्लेस यू बोलते हैं। ये जान के आपको कैसा लगा चैट सेक्शन में जरूर लिखिएगा और इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।